हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल एमजी स्टार एजुकेशन में। फ्रेंड्स, रेलवे एलपी कैटेगरी नंबर 2 स्टूडेंट के लिए बड़ी अपडेट है। आरआरबी मुंबई जोन सेंट्रल रेलवे की तरफ से फाइनली कैटेगरी नंबर 2 मैकेनिकल वालों का भी जो डिवीजन अलॉटमेंट हो गया है। तो वीडियो को शुरुआत से अंत तक दिखेगा और जो चैनल पर पहली बार विजिट करा है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि उन्हें भी पल पल की न्यूज़ मिलती रहे। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये जो डिवीजन अलॉटमेंट लिस्ट है एलपी कैटेगरी नंबर 2 मैकेनिकल डिपार्टमेंट वालों की। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं आरआरबी मुंबई यहाँ पे जो 154 कैंडिडेट का डिवीजन अलॉटमेंट किया गया है सेंटर रेलवे के अंदर। डिवीजन वाइज डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ 154 कैंडिडेट असिस्टेंट लोको पायलट CN नंबर 01/2018 कैटेगरी नंबर 2 मैकेनिकल का है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे जो स्टार मार्किंग की गई है ओबीसी के आगे स्टार जो लगाया गया है ये वो कैंडिडेट है जिन्हें ओपन की सीट यानी यूआर की सीट पर शॉर्टलिस्ट किया गया है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं इनकी जो कुल संख्या है वो 154 है। इसके पहले मैंने कैटेगरी नंबर 1 वालों का बताया था, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो वो भी आप देख सकते हैं। इसकी पीडीएफ जो है आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये जो है टेलीग्राम ग्रुप में एमजी स्टार एजुकेशन का, यहाँ पे मैंने दोनों पीडीएफ जो है वो डाल दी है। ये जो है कैटेगरी नंबर 1 इलेक्ट्रिकल वालों की है जो 819 कैंडिडेट है। वहीं ये जो पीडीएफ है आपकी वो कैटेगरी नंबर 2 मैकेनिकल वालों की है जिसके अंदर 154 कैंडिडेट है। तो आप यहाँ से आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। इसकी लिंक जो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो फ्रेंड्स, ये थी छोटी सी अपडेट आरआरबी मुंबई जोन से। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन पर क्लिक कीजिएगा ताकि इसी प्रकार न्यू वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहेगी। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। आज के लिए इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत।